بسم الله الرحمن الرحيم جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ دو دن قبل اسلام آباد میں محرم الحرام کے مقدس مہینے کے آغاز کے فوراً بعد ہی آصف رضا علوی نامی شخص جس نے یہاں پر مجلس پڑھی اور اس میں خلیفہ بلا فصل سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف انتہائی نازیبا گستاخانہ الفاظ کہہ کر گستاخی کا مرتکب ہوا، اسی سلسلے میں آج کی یہ پریس کانفرنس ترتیب دی گئی ہے جس میں میرے ساتھ اس وقت جمعیت علماء اسلام اسلام آباد کے امیر حضرت مولانا عبد المجید ہزاروی صاحب دامت برکات العالیہ بھی تشریف رکھتے ہیں، اور میرے بائیں جانب مرکزی جمعیت اہل حدیث کے اسلام آباد کے امیر حضرت مولانا حافظ مقصود احمد صاحب دامت برکات العالیہ بھی تشریف رکھتے ہیں۔ میری جماعت سنی رابطہ کونسل کی طرف سے حافظ نصیر احمد صاحب اور مولانا عبد الرزاق صاحب، مولانا عبد الرحمٰن معاویہ صاحب، یہ حضرات بھی تشریف فرما ہیں۔ سب سے پہلے آپ حضرات کا شکریہ کہ آپ اپنے قیمتی وقت سے وقت نکال کر تشریف لائے۔ آپ جانتے ہیں کہ محرم الحرام اسلامی مہینوں میں سے چار محترم مہینوں میں سے ایک اہم مہینہ ہے، اور ہر مسلمان کے لیے اس مہینے کا احترام ایک شرعی تقاضا ہے جس کو وہ اپنی دینی ذمہ داری سمجھ کر پورا کرتے ہیں، اور جو مذہبی حوالے سے ایک عرصہ سے اس محرم کے مہینے کو ایک خطرناک یا ایک پریشان کن صورت حال کا تصور اس مہینے کی نسبت سے بنا دیا گیا ہے، اس حوالے سے بھی حکومت کی طرف سے، علماء کی طرف سے، دیگر طبقات کی طرف سے جب بھی امن کمیٹیوں کے اجلاس ہوتے ہیں تو اس میں اس بات پر زور دیا جاتا ہے جی کہ احترام کو مد نظر رکھیں، محرم کے احترام کا خیال بھی رکھیں، ایک دوسرے کی مقدس شخصیات کا احترام بھی کریں، اور اسی انداز میں کسی کی دل آزاری نہیں ہونی چاہیے، کوئی فرقہ وارانہ گفتگو نہیں ہونی چاہیے۔ اس پر قانون بھی بنائے گئے، ضابطے بنائے جاتے ہیں، اور مرکزی، صوبائی، ضلعی سطح پر امن کمیٹیوں کے باقاعدہ اجلاس ہوتے ہیں جو کہ اس مرتبہ بھی ہوئے، اور اپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی باقاعدہ لاہور میں ہوا۔ ان سارے اجلاسوں میں اور ہر جگہ پر رواداری کا سبق دیا جاتا ہے اور یہ پیغام دیا جاتا ہے جی احترام کریں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، مقدس شخصیات کا خیال رکھیں۔ اس کے باوجود اس مرتبہ محرم الحرام کے آغاز سے پہلے ہی قانون سازی کے لیے تحفظ بنیاد اسلام ایک بل جو پنجاب اسمبلی میں پیش ہوا، اس بل کو قانون بنوانے کے لیے بہت سارے حضرات فکر مند ہوئے، انہوں نے کوشش کی، اسمبلی کے اندر بھی کوشش ہوئی، محنت ہوئی، تو اچانک آپ نے دیکھا کہ اس بل میں ایک طبقہ جو ہے وہی رکاوٹ بنا، اور رکاوٹ اس بنیاد پر بنا جی کہ یہ بل جو ہے جانبدارانہ ہے اور اس سے فرقہ واریت بڑھے گی اور ایسا ہوگا ایسا ہوگا، جبکہ آپ حضرات میں سے اکثر حضرات کے علم میں آپ نے اس بل کو پڑھا، اس کے نکات پڑھے، وہ تو دل آزاری اور گستاخی، بے ادبی کو روکنے کے لیے، ایک قانون سازی کو مؤثر بنانے کے لیے وہ بل پیش کیا گیا تھا۔ تو اس سے، اس بل کو روکنے کے لیے ایک پریس کانفرنس لاہور میں کی گئی جس پر ہم گزشتہ دنوں میں اپنا احتجاج نوٹ کروا چکے ہیں، اس میں بھی جن عقائد کا اظہار کیا گیا وہ اسلامی تعلیمات کے سراسر خلاف تھیں، اور اس سے بھی لاکھوں مسلمانوں کی دل آزاری ہوئی۔ اس پر علماء کے اجلاس بھی ہوئے، حکومتی ارکان سے رابطے کر کے ان کو بھی آگاہ کیا گیا کہ دیکھیں، ان لوگوں کو سمجھائیں، ان کو روکیں، ان کو کنٹرول کریں کہ یہ خود ہی بدامنی کا سبب بن رہے ہیں۔ اب وہ سلسلہ ابھی کسی منزل تک نہیں پہنچا تھا، ابھی وہ بات چل رہی تھی کہ اس دوران جب محرم شروع ہو گیا تو اہل سنت اکثریتی جو طبقہ ہے پاکستان کے اندر مسلمانوں کا، ان کے علماء پر پابندی،
इनके ज़बान बंदी, इनके शहरों में दाखला बंदी, ये सिलसिले एक तरफ शुरू हो गए। और जो बदअमनी का सबब बनता है वो अक्सर वही चीज़ें बनती हैं कि जो मुक़द्दस शख्सियात की दिल आज़ारी, सहाबा इकराम रिज़वानल्लाहि ताला अजमाइन, अहले बैत उज़्ज़ाम रिज़वानल्लाहि ताला अजमाइन की शान में गुस्ताखी इशारतन किनायतन या नाम लेकर मुहर्रम में बदअमनी का सबब यह चीज़ बनती हैं, या वो खंजर बरदार मातमी जुलूस बदअमनी का सबब बनते हैं कि जिनका शरीयत में दूर दूर तक कोई तसव्वुर कोई ताल्लुक नहीं। वो जब मेरे और आपके दरवाज़े पर या किसी मस्जिद मदरसे के बाहर आकर जुलूस रोक करके अपना मखसूस अंदाज अपनाते हैं तो अक्सरियत की दिल आज़ारी होती है, उस वजह से फिर एक्शन पर रिएक्शन होता है, उस वजह से बदअमनी का माहौल बनता है। और इसी अंदाज में मजालिस के अंदर तबर्राबाजी और सहाबे इकराम के नाम लेकर या इशारा किनायतन जब गुस्ताखी का माहौल बनाया जाता है, ये चीज़ें बदअमनी का सबब बनती हैं। अब इस पर कंट्रोल करने के लिए जितने भी इंतजाम किए गए, उस सारे इंतजाम के बावजूद एक शख्स इस्लामाबाद में मुहर्रम हराम में दाखिल होता है जिसका नाम आसिफ रज़ा अलवी है, फैसलाबाद से उस शख्स का ताल्लक है, और इस्लामाबाद में दाखिले पर उस पर पहले पाबंदी है। देखना यह है कि वो पाबंदी किसकी सिफारिश से किस अफसर से ख़त्म करवाई गई और उसको इस्लामाबाद में दाखिले का मौका फ्राहम किया गया, और फिर वो यहाँ आकर खलीफा बिला फसल सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला, जो इस उम्मत के सबसे पहले मुसलमान, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे पहले नबूवत रिसालत की तायद और तस्दीक फरमाने वाले हैं, जिनका इस्लाम पर और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतना ताल्लुक और इतने एहसानात हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं सिद्दीक के एहसानात का बदला नहीं दे सकता, कल क़यामत के दिन अल्लाह सिद्दीक के एहसानात का बदला अता फरमाएंगे, जिनके लिए खुद हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं अफजलुल बशरी बादल अम्बिया बितहकीक अबी बकर ने सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला, के अम्बिया के बाद अगर बशरियत में कोई अफजल है तो वो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला की ज़ात ग्रामी है। उनकी मुक़द्दस शख्सियत को बाकायदा एक जुमलाबाजी बना करके उस अजीम हस्ती को निशाना बनाया और माज़ल्लाह काफिर तक का लफ्ज़, फाजर तक का लफ्ज़ उनके लिए कहा गया। हम ये सोचने पर मजबूर हैं और हमारा ये सवाल भी है कि एक शख्स जिसके ऊपर 295 सीख समेत, ये मेरे पास है फैसलाबाद के डीसी साहब की तरफ से जो फहरिस्त जारी हुई है, इसमें 295 सी यानी कि नामूस रिसालत की तोहीन समेत उस पर 10 एफआईआरों का तस्करा इस रिपोर्ट में है, और 4 शेड्यूल की खिलाफवर्जी की 4 एफआईआरें उस पर मौजूद हैं। इसी अंदाज में मुहर्रम शुरू होने के बाद खानेवाल में, गुजरांवाला में, बखर में, इसी अंदाज में ये लैया में उस पर एफआईआरें इन चंद दिनों में हो चुकी हैं बेअदबी गुस्ताखी पर। इन सारी बातों के बावजूद वो शख्स पाबंदी के बावजूद इस्लामाबाद में आता है और यहाँ आकर के वो मजलस पढ़ करके दिल आज़ारी कर रहा है, ना मुतलका SHO का नोटिस ले रहे हैं, ना इस्लामाबाद इंतज़ामिया उसका नोटिस ले रही है, और ना वफाकी हुकूमत ना सूबाई हुकूमत, और फिर उसको बाकायदा उस पर जो पाबंदी थी एक अफसर को कहकर उससे पाबंदी हटवा कर उसको तहरीरी इजाज़त नामा फराहम किया जा रहा है कि आप जाएँ और जाकर कुफर बकें इस्लामाबाद में, मुसलमानों की दिल आज़ारी करें ताकि ये मुल्क शाम और लबनान की सूरत इख्तियार करें। तो ये बात है कि ये किसके कहने पर हो रहा है, और फिर ऐसा शख्स जिसके ऊपर दर्जनों एफआईआरें हैं और वो गवर्नर पंजाब से भी मुलाकात कर रहा है, वो जुल्फी बुखारी के साथ भी बैठा हुआ है, वो वज़ीर मज़हबी उमूर के साथ भी बैठा हुआ है, आला अफसरान से मुलाकातें भी कर रहा है और मुसलमानों की सरेआम दिल आज़ारी कर रहा है। इस बात पर हम, इस रवैये पर और उसकी गुस्ताखी के ख़िलाफ़ हम एक तो शदीद मुज़म्मत भी करते हैं इस वाक़े की, और एहतजाज सरापा एहतजाज है हम, और फिर ये सवाल है हमारा कि हुकूमत इंतज़ामिया अकल के नाखन ले, वो अगर किसी बैरूनी इशारे पर अहले सुन्नत को दबाने के लिए उन्होंने कवानीन सख्त किए और हमें खामोश करवा दिया और इनको रास्ता दे दिया कि अब ये जो चाहें करें, तो ये इंतज़ामिया की भी हुकूमत की भी भूल है। जिस तरह दीन हमारा है, सहाबा अहले बैत ये हमारे हैं, उनकी नामूस का तहफ़ करना हमारी दीनी ज़िम्मेदारियों में शामिल है, इसी अंदाज में ये मुल्क भी हमारा है। इस पाकिस्तान के अमन का लिहाज रखना, मुहर्रम के एहतराम का लिहाज रखना, ये भी हमारी दीनी और मजहबी ज़िम्मेदारियों में शामिल है।
हम ऐसी कोई साजिश कामयाब नहीं होने देंगे जो जो मुल्क को बदअमनी की तरफ धकेल दे, इंतशार का सबब बन जाए। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि कोई इन चीज़ों का यानी कि इन चीज़ों का फ़ायदा ले करके या हमारे सब्र का फ़ायदा उठा करके वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम अहले बैत उज़्ज़ाम की शान में गुस्ताखियाँ करता रहे, बदअमनियाँ फैलाता रहे, गालियाँ निकालता रहे, बकवास करता रहे, तो हम अहले सुन्नत खामोश रहेंगे? ये भी कोई तवक्को ना रखें। हम एहतजाज का हक भी पूरा रखते हैं और ऐसी ज़बानों को अल्लाह के फजल से कानून के हवाले करके सज़ा दिलवाना और कटवाना भी अल्लाह के फजल से अच्छी तरह जानते हैं। इसलिए हमारा ये पुरजोर एहतजाज है कि हुकूमत इंतज़ामिया नोटिस लेकर उस बदबख्त को फौरन गिरफ्तार करे, कानून के दायरे में लाकर उसको कैफर किरदार तक पहुँचाए। इसमें तमाम अहले सुन्नत, चाहे वो उनका ताल्लुक अहले हदीस मसलक से है, देवबंद मसलक से है, बरेलवी मसलक से हैं, सब की दिल आज़ारी हुई है और सब इस पर परेशान भी हैं, इन हालात से नालां भी हैं। हुकूमत और इंतज़ामिया के रवैये पर सब सारा पर एहतजाज हैं। आप क्या समझते हैं कि हम ये नहीं कर सकते कि अगर कल तक इंतज़ामिया उस बदबख्त को गिरफ़्तार नहीं करती, जो कि उनके इलम में है, ये जदीद दौर है, तुम्हें ये तो पता लग जाता है कि एक मौली साहब को गिरफ़्तार करना है, वो किस कमरे में, किस मस्जिद, किस मदरसे में बैठे हैं, फोर शेड्यूल वाले कहाँ बैठे हैं, तुम्हें ये नहीं पता लगता कि सहाबा अहले बैत की गुस्ताखी करने वाला किस शहर में है, उसकी मोबाइल की लोकेशन क्या बता रही है, उसके किससे रबते हैं, वो इस वक्त भी सरकारी लोगों के घरों में किसी जगह पर पनाह लिए हुए हैं, सब इनके इलम में है। हम ये कह सकते हैं, अगला ऐलान कर सकते हैं अपनी क़यादत से पूछ करके कि जनाब कल शाम तक उसे गिरफ़्तार किया जाए। अगर नहीं गिरफ़्तार किया जाता तो 10 मुहर्रम के उनके जुलूस निकलेंगे तो अहले सुन्नत भी जुलूस निकालेंगे। हम अपने जुलूस निकाल कर एहतजाज करके हम अपना मुतालबा मंजूर करवा सकते हैं। अल्लाह के फजल से अल्लाह ने यह हिम्मत ताकत दे रखी है और इससे पहले के वाक़ियात भी हैं, लेकिन इससे बदअमनी फैलने का ख़तरा है। इस वजह से हम मुतालबा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए कर रहे हैं। ऊपर से बाज़ इंतज़ामिया के अफसरान हमारे ऊपर ये भी दबाव डाल रहे हैं कि जनाब आप प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें। हमने कहा जो मुंतज़िम है, जिसने ये प्रोग्राम करवाया तरलाई के उस थाना शहजादपुर के एरिए में, उस खदीजतुल कुबरा नामी ईमान बाड़े में जिसने ये प्रोग्राम करवाया, उसको गिरफ़्तार करो। अगर आप कानून से मुखलस हैं, इंतज़ामिया अगर अमन चाहती है तो उसको गिरफ़्तार करो, बजाय इसके कि उन मुंतज़िमीन को गिरफ़्तार करने के इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने उनकी कल ज़मानतें भी ले ली। इससे हम क्या समझें कि इंतज़ामिया हुकूमत अहले सुन्नत अक्सरियत को क्या पैगाम दे रही है? क्या नेशनल एक्शन प्लान सिर्फ अहले सुन्नत के लिए था कि हमारी ज़बानें गुम करवा करके इन तबर्रा करने वाले उनकी ज़बानें खुलवा दी जाएं? क्या पैगाम पाकिस्तान जो सदर साहब ने उलमा से तमाम तबकात से दस्तखत करवाए, वो क्या इसलिए था कि अहले सुन्नत अक्सरियत को खामोश करवाया जाए और इनकी ज़बानें खोल दी जाएं और इनको तबर्रा करने का और सहाबा अहले बैत की बेअदबी गुस्ताखी करने का और कुफर फैलाने का मौका दिया जाए ताकि मुसलमानों की दिल आज़ारी होती रहे? इनको कानून का पाबंद किया जाए, उनको खुला छोड़ दिया जाए? तो जनाब ये जहन में रखना कि ये मुसलमान बहसियत जमात तो हम कानून ज़ाब्ते के पाबंद थे, अब भी हम कानून ज़ाब्ते का एहतराम करते हैं, लेकिन बहसियत मुसलमान बहसियत ईमानी तकाजे के ये फिर ईमान किसी कानून का पाबंद नहीं हुआ करता। वो अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा अहले बैत के हक और उनकी नामूस के तहफ्फुज़ के लिए अपनी ईमानी जिम्मेदारियाँ पूरी कर सकता है। जिस तरह के वाक़यात आपके इलम में, गाजी मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैहि से लेकर खालिद फैसल तक, ये वाक़यात सामने, ये वाक़यात क्यों पेश आते हैं? इसी तरह की नाइंसाफ़ी होती है, दिल आज़ारी होती है, ज़्यादती होती है कि गुस्ताख दंदनाता फिर रहा है, आप उस पर हाथ नहीं डालते, फिर आप कहते हैं जी कानून को हाथ में ना लें। हमने कभी कानून को हाथ में ना लिया है, ना इस चीज़ की हम हौसला अफजाई करते हैं, लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं कि हम बेगैरत, बेहिस और बेज़मीर बनकर बैठ जाएँ और कोई पैगंबर और सहाबा अहले बैत की शान में गुस्ताखियाँ करता रहे और उसको हम ना पूछें। ऐसा नहीं है, ये इस पर हम अब भी कानून का दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, हुक्मरानों को ख़बरदार कर रहे हैं, इंतज़ामियों को ख़बरदार कर रहे हैं कि अगले 48 घंटे में हमें इस बदबख्त की गिरफ़्तारी और कानून की गिरफ्त में आता हुआ हमें नज़र आना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होगा तो इंशाल्लाह फिर 9-10 मुहर्रम हफ्ते इतवार के लिए हम अपने एहतजाज का अगला ऐलान करेंगे और उस पर जो भी क़्यादत हमें कहेगी उसके लिए हमें जान के नजराने पेश करने पड़े हम करेंगे, लेकिन हम सहाबा अहले बैत की गुस्ताखी को किसी सूरत न बर्दाश्त किया है,
न बर्दाश्त कर सकते हैं, इस पर हमारा कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। उस पर दर्जन से ज़ायद एफआईआर हैं, इतना बड़ा मुलज़म है, उसे हुकूमती अफसरान के साथ बैठना, मुलाकातें करना, फिर अभी तक उसकी गिरफ्तारी का ना होना, ये हुकूमत के लिए, इंतज़ामिया के लिए सवालिया निशान है। उसे फौरन गिरफ़्तार किया जाए। अगर मुहर्रम को अमन से आप गुजारने में मुखलिस हैं तो उसको फौरन गिरफ़्तार करें, और इस तरह के जितने बदवक्त पाकिस्तान में गुस्ताखी के मुर्तकब हों उनकी कानूनी तौर पर गिरफ्त की जाए। और इस पर अल्लाह पाक हमारा और आपका हामी और नासिर हो। बसूरत दीगर क़यादत जो भी हमें हुक्म देगी इंशाअल्लाह उसके मुताबिक हम 9-10 मुहर्रम को भी अगला कदम उठा सकते हैं, उसके बाद भी हम अगला कदम उठा सकते हैं। उस वक़्त तक हम खामोश नहीं बैठेंगे जिस वक़्त तक हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला के गुस्ताख को कानून के गिरफ्त में नहीं लिया जाता। मौलाना अब्दुल मजीद हज़ारवी साहब से दरख्वास्त है, ये भी अपना इज़हार ख्याल फरमा लें। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तफसीली गुफ्तगु हज़रत मौलाना मसूदुर रहमान उस्मानी साहब ने कर ली है। इनकी इस तमाम तफसीली गुफ्तगु की तायीद करते हुए मैं ये मुतालबा करता हूँ कि हुकूमत में 9 मुंतखब वो अफराद के जिनको कौम ने मुंतखब नहीं किया और मौजूदा हुक्मरानों ने उनको इम्पोर्ट किया है मखसूस मकासद के लिए, और खुसूसन वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दामाद ज़ुल्फ़ी बुखारी, के पाकिस्तान में कोरोना के फैलाव का सबब भी यही बना, और ये ऑन द रिकॉर्ड पूरे मीडिया के ऊपर ये बातें आ चुकी हैं और रिकॉर्ड पे मौजूद हैं। और फिर जिस बदबख्त ने सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में ये गुस्ताखी की है और वो दंदना रहा है, हमारी मालूमात ये है कि उसको ज़ुल्फ़ी बुखारी की शील्ड हासिल है, उसकी वो पुश्तपनाई कर रहा है, उसके हिफाजत में है वो। लिहाजा हम ये मुतालबा करते हैं अपने साहिब इख्तियार लोगों से, साहिब इख्तदार नहीं, साहिब इख्तियार लोगों से हम ये मुतालबा करते हैं कि अगर कानून है तो कानून फिर सब के लिए है, और सबसे बढ़ के मुसलमान के लिए ईमान है, ईमान से बढ़ के आगे कोई चीज़ नहीं। और हमारे ईमान का बुनियादी जुज़ हज़रात सहाबा किराम अज़वाज मुतहरात और अहले बैत, उनकी अज़मत और उनकी असमत और उनकी इफ़त, ये हमारे ईमान का बुनियादी जुज़ है। लिहाजा हम साहिब इख्तियार से ये मुतालबा करते हैं कि वो इन चीज़ों का नोटिस ले, और वो लोग के जो गैर मुंतखब लोग हैं और उनको इस वक्त कौम पे मुसल्लत किया है और वो मखसूस मफादात के लिए इस वक्त काम कर रहे हैं, और ज़ुल्फ़ी उसमें से खुसूसन ज़ुल्फ़ी बुखारी के उसको फिलफौर जो है वो मुअत्तल किया जाए और उससे बाकायदा इस चीज़ की पूछ गछ की जाए। और ये जो इस वक्त एक ट्रेंड चला दिया गया है सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन और खुसूसन हज़रात खुलफाए राशिदीन सैयदना सिद्दीक़ अकबर, सैयदना उमर फ़ारूक और सैयदना उस्मान गनी और उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा और सैयदा हफ्सा, इनके बारे में, उम्महातुल मोमिनीन के बारे में जो इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर जो तोहीन आमेज़ खाके जो है और बयानात जो हैं चल रहे हैं, हम ये मुतालबा करते हैं कि इनको फिलफौर पाबंद सलासल किया जाए, इनके ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाई की जाए। और ऐसा न किया जाए, हम ये समझते हैं कि बाज़ क़ुव्वतें पाकिस्तान के अंदर वो ये चाहती हैं कि पाकिस्तान को शाम, लबनान या इराक़ बना दिया जाए, लेकिन हम चूँकि ये मुल्क हमारा है, हमारे अकाबिर ने, हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे असलाफ़ ने, हमारे आबाव अजदाद ने क़ुरबानियाँ दे के इस मुल्क को हासिल किया है, और इस मुल्क की हिफाजत करनी उसको हम अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं। लेकिन हमें इस बात पे मजबूर न किया जाए कि फिर हम रिएक्शन के तौर पे हम भी मैदान में उतरें और हम ऐलान करें। लिहाजा हम साहिब इख्तियार लोगों से ये मुतालबा करते हैं कि ये जो इस वक्त एक माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है, इसको ब्रेक लगाई जाए ताकि पाकिस्तान का अमन जो है वो कायम रहे, और पाकिस्तान में वो लोग के जो यहाँ पाकिस्तान के अमन को तबाह करना चाहते हैं और पाकिस्तान के अमन को बर्बाद करना चाहते हैं, उनको ये मौका न मिले और ये पाकिस्तान का अमन कायम रहे।
क्यों इस ये मुल्क रहेगा तो हमारी इज्जतें भी होंगी, हमारा इख्तदार भी होगा, हमारी सहूलतें भी होंगी, हमारे ओहदे और मनासिब भी होंगे, और अगर खुदा ना खास्ता ये मुल्क ना रहा तो ना हमारी ओहदे होंगे, ना हमारी इज्जतें होंगी, ना हमारे मनासिब होंगे। लिहाजा हमारा ये मुतालबा है, और खुसूसन इस्लामाबाद इंतज़ामिया से हम ये मुतालबा करते हैं, कमिश्नर साहब, डीसी साहब, और इसी तरह आईजी और डीआईजी साहिबान से, कि वो फिलफौर कानून को हरकत में दें। इनसे कोई पोशीदा नहीं है कि वो इस वक्त कहाँ पे है, इनके इल्म में है, सब चीज़ें इनके इल्म में हैं, लिहाजा उसको गिरफ्तार किया जाए, ताकि ये जो दिल आज़ारी हुई है और ये जो लाखों करोड़ों अहल सुन्नत वल जमात जो इस वक्त तशवीश में उनमें लाहिक हैं, ताकि उनको ज़हनी सुकून हासिल हो और कानून के तहत इसके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाए। और जैसे कि मौलाना मसूद रहमान उस्मानी साहब ने ऐलान कर दिया है कि हम 24 घंटे का टाइम देते हैं, अगर 24 घंटे में इसको गिरफ़्तार नहीं किया जाता तो इंशाल्लाह अगला लाहे अमल का ऐलान फिर किया जाएगा, और फिर उसके जो भी नताइज निकलेंगे उसकी तमाम तर जिम्मेदार इस्लामाबाद की इंतज़ामिया होगी। शुक्रिया। मरकज़ी जमीयत अहले हदीस के हाफिज़ मकसूद साहब दो चार मिनट आपसे मुखातिब होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद इस्लामाबाद की इंतज़ामिया और हुकूमत पाकिस्तान को ये पैगाम देना है कि पाकिस्तान के अमन व अमान को तबाह करने के लिए, ख़राब करने के लिए जो साजिशें की जा रही हैं, हमारी हुकूमत और इस्लामाबाद की इंतज़ामिया बिलखसूस इसका तदारक करें। मुहर्रम का महीना आने से पहले ही हर साल मुल्क में अमन व अमान का मसला खड़ा हो जाता है, और पाकिस्तान की अक्सरियत 95% अहले सुन्ना इस महीने में अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए मुल्क के तमाम शहरों में अपनी इंतज़ामिया के साथ और हुकूमत के साथ भरपूर तआवुन करते हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इसके जवाब में जिनकी वजह से ये सब कुछ होता है, उनको तो चाहिए कि अमन व अमान को बरकरार रखने के लिए वो सबसे आगे हों, लेकिन अफसोस की बात यह है कि सिर्फ यहीं पर नहीं, बहुत सारे शहरों से ऐसी इत्तलात मौसूल होती हैं कि मुकद्दस शख्सियात पर कीचड़ उछाला जाता है। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने गारे सौर का जो ज़िक्र फरमाया कि दो थे अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम और उनके साथ एक और शख्सियत, वो कौन थी? शिया की तमाम कुतुब में ये लिखा हुआ कि वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु थे, और वो रियासत मदीना के अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम के बाद आपके पहले जानशीन हैं, रियासत मदीना के बानी हैं। एक तरफ हुकूमत रियासत मदीना के उस निज़ाम को लाने का दावा कर रही है कि हम इस पाकिस्तान को रियासत मदीना बनाएँ, और दूसरी तरफ जो रियासत मदीना के बानियान हैं उन पर कीचड़ उछाला जा रहा है, और फिर अहले सुन्ना जिनकी अक्सरियत है उनके जज्बात से खेलने की कोशिश की जा रही है। क्या इस तरीके से मुल्क का अमन अमान बरकरार रह सकता है? ये ना हो कि आने वाले सालों में फिर एक तरफ मुहर्रम में एक फिरके के जुलूस निकल रहे हों और दूसरी तरफ उसके मुकाबले में तमाम शहरों में अहले सुन्ना के जुलूस निकल रहे हों, फिर आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि इस मुल्क की हालत क्या होगी। कि हुकूमत ये चाहती है कि आइंदा आने वाले सालों में अहले सुन्ना फैसला करके अपनी शख्सियात, जो मुकद्दस शख्सियात हैं, उनके एहतराम का तहफ़ करते हुए वो भी मैदान में आए। लिहाजा इस्लामाबाद की इंतज़ामिया से हमारा भरपूर मुतालबा है, इस गुस्ताख शख्स को जो इंतहाई नफ़रत अंगेज बयान देने वाला, और तमाम सिर्फ ये नहीं, लाखों या करोड़ों नहीं, 1,70,00,00,000 मुसलमानों के जज्बात से खेलने वाला ये शख्स, इसको गिरफ़्तार किया जाए। क्या ये इतना तगड़ा है, ये इतना बड़ा है कि ये हुकूमत के काबू में नहीं आ सकता? अगर ये गिरफ़्तार नहीं होता तो इसका साफ मतलब ये होगा कि इंतज़ामिया जानबूझकर हालात को ख़राब करना चाहती है, इंतज़ामिया अमन व अमान नहीं चाहती, और फिर वो हमसे कैसे तकाजा करेगी कि हम अमन व अमान को कायम रखने के लिए उनका साथ दें। लिहाजा अव्वलीन फुर्सत में इस गुस्ताख
شخص کو جس نے یعنی کروڑوں ایک عرب سے زائد تعداد میں مسلمانوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے، اس کو اولین فرصت میں گرفتار کیا جائے اور قرار واقعی 295 سی کی جو دفعہ ہے اس کی روشنی میں اس کو سزا دی جائے، تو پھر اس کے بعد جو اہل سنہ ہیں ان کے جذبات ٹھنڈے ہو سکتے ہیں، وغیرہ ان جذبات کو کوئی بھی ٹھنڈا نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالی ہمارے ملک کے امن و امان کو ہمیشہ کے لیے باقی اور برقرار رکھے۔ آپ کچھ فرمانا چاہیں گے تو ٹھیک، گرمی بھی ہے، مہربانی، شکریہ۔